अस्सलाम वालेकुम। आज एक नया व्लॉग होएगा आपके लिए। ये थोड़ा सा न्यू चीज़ है। हमें आवाज़ आ रही थी बाहर से, एक भाई आए थे, कह रहे थे कि हमने चारपाई बनानी है, चारपाई बना लो। तो हमारे पास एक पुरानी चारपाई इधर पड़ी थी, तो भाई ने शुरू कर लिया था काम। ये वाली चारपाई है, इसको थोड़ा काट रहे हैं तो नया बनाएंगे अभी आपके सामने। चलें आपको दिखाते हैं कैसे बनाते हैं। इधर चारपाई पुरानी का नई कर देंगे। अस्सलामुअलैकुम। तो ये कैसे करेंगे आप? पहले काटेंगे? हाँ, पहले भी काटेंगे। काट के फिर क्या होता है इसका? अभी तो शुरुआत है ना। ठीक है, शुरू में ये वाला, फिर आगे से ये बांधेंगे ऊपर, है ना? अच्छी अच्छी पट्टी लगा देना। ये पट्टी लगाएंगे ये वाली? हाँ, ठीक अच्छी है, अच्छी वाली भी लगाना। अच्छी वाली लगा लो। फुल अच्छी वाली। हाँ, फुल अच्छी वाली लगा लो। वो उधर वाला है ना, इसकी भी रेट ज्यादा है ना। क्या रेट होएगी? अभी तो लेना है, अभी 3000 रुपये रेट है। वो 3000 में लोगे? हाँ। चलो ठीक है, वही लगा दो, फिर अच्छी वाली लगा लो। हम अपने व्यूअर्स को अच्छी वाली दिखाएंगे, ठीक है? ये इधर ही ऐसे स्पीकर लगा के चल के आ रहा था। ये अपनी गाड़ी है इसकी कार। ठीक है ठीक है। इसकी ये सारी चीज़ें पड़ी हुई थी। वाइपर बेचता है, चारपाई बनाता है, सारी चीज़ें घर वाली ना। ये मोबाइल कार्ट है इसकी। मोबाइल स्टोर है एक तरह का। आगे इन्होंने स्पीकर लगाया होता है, मेक शिफ्ट स्पीकर सिस्टम। इससे सारी आवाज़ें मारते हैं गली वालों को। तो भाई इधर घर के आगे शुरू करने लगे हैं। कह रहे हैं कि तकरीबन घंटा लग जाएगा। तो देखते हैं सारा प्रोसेस। एक टाइम लैप्स वीडियो बना लेंगे, आप सब देखते रहना। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। जब पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। बाइक अंदर ले आए हैं। अब थोड़ा सारा पहले टाकी और पानी से साफ़ कर लेंगे, फिर इसको तैयार करेंगे।
ये काफ़ी लंबा काम है, तो चलो टाइम लैप्स शुरू करते हैं। देखते हैं भाई जान ये कैसे करते हैं, आपको दिखाते हैं साथ साथ।
इसको क्या बुलाते हैं? वाण। वान है? रस्सी भी बनाना, उसी भी डंडी लगाना। हाँ, लेकिन इसको क्या बुलाते हैं? इसका नाम क्या है? ये वाला हाँ फिर बताना। रस्सी। रस्सी के अलावा आपने अभी क्या कहा था? रस्सी के अलावा अभी नाम कोई लिया था ना? वान। वाण भी बनाएगा। वान सही। दावण भी बनाएगा। दावण। हाँ दावण। ये होता है, ये पंजाबी होता है। हाँ। पश्तो में क्या कहते हैं? पड़े। पढ़े। पड़े। सही। पढ़े लगाने लगा। हाँ। सही। Bas.